अस्सलामुअलैकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपके लेके आई हूँ नज़ला, ज़ुकाम और फ्लू की ऐसी परफेक्ट रेमेडी जो एक कप ही पीने से ना आपकी इंशाल्लाह खांसी, जितनी मर्ज़ी खांसी हो वो बिल्कुल दूर हो जाएगी। ज़ुकाम ख़त्म हो जाएगा, नज़ला ख़त्म हो जाएगा। जो जो आपको गले की प्रॉब्लम है, ज़ुकाम की प्रॉब्लम है, रेशे की प्रॉब्लम है, इंशाल्लाह वो बिल्कुल एक ही कप से जो हो जाएगी बिल्कुल दूर। तो आपने वीडियो स्किप करने की गलती बिल्कुल नहीं करनी। बहुत सी रेमेडी आपने ट्राई की होगी, पर इंशाल्लाह आप इसको पिएंगे ना तो इंस्टेंटली जो है ना वो आपको इसका रिजल्ट मिल जाएगा। तो चले चलते हैं रेसिपी की तरफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आजकल जो स्मोक का मौसम है, बहुत ज़्यादा खांसी तो बहुत ही ज़्यादा हर दूसरे तीसरे को खांसी है। तो इंशाल्लाह ये मेरी परफेक्ट जो है ना, मैंने खुद घर में इसको आजमाया है और इंशाल्लाह बहुत ज़्यादा मुझे इससे फ़र्क लगा है। तो मैंने सोचा मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूँ। महंगी महंगी दवाइयाँ लाना छोड़े और सिर्फ एक कप से इंशाल्लाह आपकी खांसी, ज़ुकाम और फ्लू जो है ना वो बिल्कुल गायब हो जाएगा। तो फिर हमने लेनी है, पैन ले लूँगी मैं, उसमें ऐड करूँगी 3 कप के करीब मैंने पानी लिया है। जितने लोगों के लिए आप बना रहे हो उसके हिसाब से परफेक्ट आप बना सकते हैं। 2 से 3 गिलास थोड़ा ज़्यादा डालिएगा पानी, और ताकि उसको थोड़ा-सा जब हम पकाएँगे ना तो वो थोड़ा कम हो जाएगा। फिर हमने उसमें ऐड करना है 1 टेबलस्पून भर के मैंने लेमन का रस ऐड किया है। अगर जो आपको थोड़ा ज़्यादा गला ख़राब है या कुछ भी है तो आप इसको स्किप करके आप इसको वैसे ही गर्म पानी में इलायची आप इसमें ऐड करें। 1 से 2 अदद मैं इसमें इलायची ऐड करूँगी। लौंग जाएगी इसमें 2 से 3 अदद। आप जितने लोगों के लिए बना रहे हो उसके हिसाब से थोड़ा-सा कम या ज़्यादा कर लीजिएगा। देन अब मैं इसमें ऐड करूँगी 1 अदद दालचीनी का टुकड़ा मैं इसमें ऐड करूँगी। दालचीनी से जो रेशा बनता है ना वो कभी भी आपको ज़्यादा बनने नहीं देता। वो बहुत कम से कम पतला करके ना निकालने में मदद देता है। दालचीनी हम इसलिए जब भी कोई कहवा बनाएँ तो आप इसमें दालचीनी ज़रूर ऐड किया करें। और फिर जाएगी इसमें सौंफ, हाफ़ टी स्पून मैं इसमें सौंफ लूँगी, क्योंकि उससे भी जो है ना एक तो ब्लोटिंग कम होती है और दूसरा आपका नज़ला ज़ुकाम का जो बहुत ज़्यादा प्रेशर होता है ना उसको भी कंट्रोल करती है। एंड देन अब मैं इसमें ऐड करूँगी 2 से 3 अदद अदरक के छोटे-छोटे टुकड़े मैंने लिए हैं, वो ऐड करने हैं, क्योंकि अदरक जो है ना वो खांसी के लिए सबसे ज़्यादा जो है ना मुफीद है। अगर जो आप इसको चाय में ऐड करके पीते हैं या ऐसे ही कहवा बना के पीते हैं ना तो बहुत जल्दी उसका असर जो है ना वो आपको नज़र आता है। ऐसे ही हम बहुत सी महंगी दवाइयों के पीछे चले जाते हैं कि भाई खांसी ठीक नहीं हो रही, सिरप पीते हैं, पर ये छोटी-छोटी चीज़ें ना वो हम बिल्कुल ध्यान नहीं देते। तो जब आप इसको इस तरीके से बना के ओवरनाइट रात को आपने पीना है, सोने से पहले आधा घंटा पहले आप इसको पी लें। इंशाल्लाह बहुत जल्दी जो है ना आपकी खांसी ख़त्म, नज़ला ज़ुकाम बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। बस अब हमने इसको तब तक पकाना है जब तक इसका कलर चेंज नहीं होता। साथ ही साथ वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना मत भूलना। ये आपका प्यार होता है, आपकी मोहब्बत होती है, आपकी चाहत होती है मेरे लिए, तो प्लीज़ लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर किया करें। देन मैं इसको अब तब तक पकाऊँगी जब तक 3 कप बस से अब थोड़ा हमारी 2.5 कप नहीं थोड़ा-सा रह हमने जाता, इसको तब तक मज़ीद हमने और इसको कुक पकाना करना है है, कलर क्योंकि चेंज थोड़ा-सा होने भी तक। ज़्यादा आप अपनी जितना ये क्वांटिटी चीज़ें के आप हिसाब से पकाएँगे ना उतना चीज़ें ही इसका कम या असर ज़्यादा जो है ना कर वो सकते ज़्यादा हैं। होगा। और इसलिए वैसे ये भी नहीं करना आजकल आपने जो कि भई स्मोक फटाफट का चीज़ें मौसम डाली, है, एक बहुत बॉयल ज़्यादा आया तो बस स्मोक हमने हो रही छोड़ है, दिया। उससे भी जब जी आप इसको नहीं, सिर्फ़ ऐड और करेंगे सिर्फ़ तो इसको रोज़ाना आपने मैक्सिमम आपने ओवरनाइट इसको 5 ज़रूर मिनट तो पीना है, बेड पर पकाना ही जाने से पकाना पहले है, ताकि तकरीबन अच्छे आधा 1 तरीके से घंटा ये पहले सारी आप चीज़ें इसको जो है ना पी लें वो और अपना सुकून असर से जो है अपने ना इस कहवे में आपको छोड़ नींद दें। आएगी, ना ही देन आपको अब हमारा खाँसी कहवा होगी, ना ही रेडी है, ज़ुकाम तो होगा, ना मैं ही इसको कोई फ्लू सर्व होगा। करूँगी, थोड़ा-सा इंशाल्लाह लेमन, ये और बहुत फिर इसमें असरदार जो थोड़ा-सा आप रेमेडी है हनी ना ऐड कर दें। वो अगर जो नहीं है असर तो आप इसको करेगी। स्किप भी कर सकते हैं। लीजिए हमारी परफेक्ट रेमेडी तैयार है, तो इसे ज़रूर ट्राई करना। ओके जी, अल्लाह हाफ़िज़। मुझे अपनी दुआओं में और ढेर सारे प्यार में ज़रूर याद रखना, क्योंकि मुझे आपके प्यार की, आपके सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है। अल्लाह हाफ़िज़।